एक लालची कुत्ता। एक बार एक कुत्ता बहुत भूखा था। वह भोजन की तलाश में इधर उधर गया। उसे कसाई की दुकान के पास हड्डी का एक टुकड़ा मिला। वहां पानी का एक नाला था। नाले के ऊपर एक पुल था। वह पुल को पार कर रहा था। कुत्ते ने अपनी परछाई पानी में देखी। कुत्ते ने सोचा कि हड्डी का टुकड़ा लिए हुए यह दूसरा कुत्ता कौन है। कुत्ता लालची था। वह उस टुकड़े को भी लेना चाहता था। वह उसकी तरफ भौंका। इसका टुकड़ा पानी में गिर गया। वह बहुत दुखी हुआ। शिक्षा, लालच बुरी बला है।